हाउडी एवरीवन, दिस इज आस्था जोशी एंड यू आर वॉचिंग लर्निंग नेवर स्टॉप्स। और आज हम सीखेंगे एक बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग। दिस सॉन्ग आई रिसेंटली केम अक्रॉस, मैं इंस्टाग्राम पे वाज जस्ट वॉचिंग रील्स, और तब मैंने बहुत ही दो प्यारी सी बच्चियों को ये गाना गाते हुए सुना। एंड दे वर सिंगिंग लाइक समबडी वाज प्लेइंग द घड़ा मटका एंड दे वर सिंगिंग दिस सॉन्ग। ओ गॉड, एंड आई डिडंट नो द नेम ऑफ द सॉन्ग। दैट्स व्हेन आई सर्च्ड ऑन वाईटी by the name Ravi, and there it was. It is sung by Sajjad Ali, one of the very famous and amazing singers in a neighboring country, Pakistan. I absolutely love his work. So, बहुत ही प्यारा गाना है यार, बहुत ही सुकून वाला गाना है, and it's like love, everlasting love, just like a flow of river. तो शुरू करते हैं। बेसिक कॉर्ड्स हैं, बहुत ईजी स्ट्रमिंग पैटर्न है, मैंने हल्की सी चकिंग यूज़ करी है गाने में। अगर आप सीखना चाहते हैं चकिंग, तो मैं एक वीडियो नीचे लिंक करूँगी जिसमें कि हर किस तरीके से आप आइलैंड में वेरिएशन ला सकते हैं उसके बारे में बताया गया है। तो वहाँ से आप चकिंग भी सीख सकते हैं। बहुत ही अच्छा सा एक वे है अपने आइलैंड स्ट्रम को क्रिस्प करने का, वेरिएशन देने का। तो अगर आप सीखना चाहें तो दैट बी अमेजिंग। आई विल लिंक इट फॉर यू इन द डिस्क्रिप्शन। वैसे ज़रूरी नहीं है कि आप चकिंग करें, आप नॉर्मल आइलैंड स्ट्रम पे भी ये पूरा का पूरा सॉन्ग बजा सकते हैं। ठीक है, लेट्स गेट स्टार्टेड। इफ यू नो द कॉर्ड्स, इफ यू नो द स्ट्रमिंग पैटर्न, देन स्किप, अदरवाइज हियर वी गो। 1 2 3 कमिंग टू द कॉर्ड, द फर्स्ट कॉर्ड दैट वी यूजिंग हियर इज अ कॉर्ड डी। डी एक बहुत ही ईजी कॉर्ड है, 3 फिंगर कॉर्ड है, और ये तीनों के तीनों फिंगर एक लाइन में प्लेस होती है, 2nd फ्रेट के 4 3 2 डी। ओके, कई कई लोग यहाँ पे अपना अंगूठा ऐसे करके भी इसको दबाते हैं, कई कई लोग यहाँ से भी इसको ऐसे हाफ बार कर लेते हैं, बट आई पर्सनली यूज माय 3 फिंगर्स टू प्ले डी। ओके, द नेक्स्ट कॉर्ड दैट वी हैव इज अ कॉर्ड जी। ये भी एक 3 फिंगर कॉर्ड है जिसमें कि एक डाउनवर्ड फेसिंग ट्राइंगल जैसा शेप बनता है। सेकेंड फ्रेट के 3rd और 1st स्ट्रिंग को आपने दबाना है विद, एंड देन योर रिंग फिंगर इज ऑन द 2nd स्ट्रिंग ऑफ द 3rd फ्रेट G. I love this chord. And the last chord that we're going to use is a chord C. C जो है वो है 1st string of the 3rd fret. ठीक है, अब आते हैं स्ट्रमिंग पैटर्न पर। बहुत ही ईजी है, आइलैंड स्ट्रमिंग है, मैंने बीच बीच में चकिंग भी डाली है। ठीक है, आइलैंड स्ट्रम क्या होता है? डाउन डाउन अप, अप डाउन अप, डाउन डाउन अप, अप डाउन अप, डाउन अप। ठीक है, अब यहाँ पे हल्की सी चकिंग डालते हैं। चकिंग आप बजाते बजाते ही कॉर्ड्स को जब बार कर देते हो, ठीक है, म्यूट कर देते हो, बजाते भी हो पर म्यूट कर देते हो, फिर बजाते ही आप अपना डिसीजन चेंज कर देते हो कि नहीं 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 बजानी नहीं है, म्यूट करनी है। ठीक है, तो दैट इज चकिंग। ओके, नाउ इसमें क्या होता है, बहुत ही प्यार से चक करना है, बहुत हल्के से करना है, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट गाना है, प्रेशर से चक नहीं करना है, प्यार से चक करना है एवरी डाउन 2nd and 3rd down strum। ओके, चक अप अप, चक अप डाउन, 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 चक अप अप, चक अप। इजी। ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद द लेसन। ध्यान रहे कि इस सॉन्ग का जो असली टेक्सचर है, जो इमोशन है, जो पकड़ है इस गाने की, वो बहुत सॉफ्ट है। यू नो, यू आर कंपेयरिंग लव विद रावी, जो कि एक यू नो इट्स अ रिवर। तो पानी कैसा होता है, मतलब प्यार को अगर आप रावी एक रिवर से कंपेयर कर रहे हैं, तो इट हैज़ टू बी सॉफ्ट, इट हैज़ टू बी इन फ्लो, इट हैज़ टू बी बहने वाला। तो बहुत ही सहजता से, बहुत ही प्यार से इस गाने को अप्रोच करो। ठीक है, तो मेक श्योर दैट दो आपका जो स्ट्रमिंग हो ना, वो हार्श ना लगे कहीं पे भी। जहाँ पे वो हार्शनेस आएगी, वहाँ पे इस गाने का इमोशन अफेक्ट होगा। ठीक है, तो मेक श्योर इट इज़ वेरी सॉफ्ट। सो कोशिश, अगर आप पूरा का पूरा गाना आइलैंड पे बजा रहे हैं, तो मेक श्योर यू यूजिंग योर थंब टू प्ले द आइलैंड, एंड मेक इवन इफ यू यूज योर फिंगर, क्योंकि कोई लोग थंब पे नहीं बजा पाते हैं, तो बहुत ही सॉफ्ट रखो स्ट्रमिंग को। ठीक है, चलो लेट्स स्टार्ट।
जेरावी विच दी से पानी कोई नहीं ते अपनी सी कहानी कोई नहीं जे संग बेली जी या कोई ना ते किसी नू सुन दी सुनानी कोई नहीं। वन मोर टाइम। जेरावी विच पानी कोई नहीं ते अपनी कहानी कोई नहीं जे संग बेलिया कोई ना ते किसी नू सुनानी कोई नहीं। अखा च अब यहाँ से मैं अपनी स्ट्रमिंग में वेरिएशन ले आऊँगी। आई विल स्टार्ट चकिंग। अखा च दरिया खोल के सी पे खोल के मैं जख्मा दी जी थाम ते रोड़ एंड डी ला। ठीक है, वन मोर टाइम। अखा च दरिया खोल के मैं जख्मा दी थाम ते रोड़ ला जे थो कदी रावी लंघ जावे हया थी पंजाबे बन जावे मैं बेड़िया हजार तोड़ला मैं पानी चोसा न छोड़ला जे तू कदी रावे लंघ जावे हो। क्या ब्यूटीफुल गाना है यार। अच्छा, नेक्स्ट पैराग्राफ भी सेम जाएगा। I'll just play it. I will still be doing chucking. Again, if you can't do chucking, normal island strum करो, कोई दिक्कत नहीं है। हाय कैसी मजबूरी हो गई के सजना तो दूरी हो गई के वेले आदे ना बंग दी ऐवे जिंद पूरी हो गई बेगाने आदे ना छोड़ के मैं अपनी मुराद मोड़ ला जे तू कदी रावे लंघ जावे हो। एंड दैट्स ऑल फॉर दिस ब्यूटीफुल सॉन्ग। आह, आई लव दिस सॉन्ग। बहुत अच्छा लगेगा मुझे अगर आप इस गाने को अप्रोच करें और आप इस गाने को गाएं और इस इमोशन में आए, दिस इमोशन ऑफ लव, this emotion of flowing, just boo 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 flow. Thank you all so much for watching this video. I hope you enjoyed it. I hope you'll play this song. I hope you'll keep happy. I hope you'll stay in love for life, love for people around you. And yeah, I will see you next time. Until then, adios amigos and amigas.